अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अरशद इकबाल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं वो पावर प्लांट मेंटेनेंस। आज हम अपने आरओ प्लांट के जो हैं कार्ट्रिज फ़िल्टर उनकी रिप्लेसमेंट की वीडियो आपके साथ शेयर करेंगे। इंशाल्लाह इससे आपको फ़ायदा होगा। ये देख रहे हैं, यह हमारा आरओ प्लांट है जिसका कंट्रोल पैनल पर एचएमआई आपको दिखाई जा रही है। और इस वक्त हमारा आरओ प्लांट जो है ऑटो बैक वॉश जो है वो मोड पर लगा हुआ है। हमारा जो सैंड फ़िल्टर है जिसको सैंड वेसल भी बोलते हैं वो उसकी ऑटो बैक वॉश क्लीनिंग हो रही है। ये देखें, मेम्ब्रेन आपको दिखाई गई हैं, उससे पहले आपको फ्लोमीटर दिखाए गए थे। ये अब प्रेशर गेजेस हैं जो हमारी मेम्ब्रेन के रिजेक्शन और प्रोडक्ट वाटर के ऊपर लगी हुई हैं, ये आपको दिखाई जा रही हैं। ये देखें, अभी क्योंकि हमारा ऑटो बैक वॉश सिस्टम मोड पर है तो हमारी मेम्ब्रेन का प्रेशर वो ज़ीरो आ रहा है। ये देखें नाज़रीन, ये हमारे कार्ट्रिज फ़िल्टर होजिंग है जिसमें हमारी फ़िल्टर कार्ट्रिजेज हैं। आज हमें इनको रिप्लेसमेंट करना है। ऑटो बैक वॉश क्योंकि ऑटोमेटिकली सेटअप होता है कंट्रोल पैनल में। ये देखें, ये न्यू कार्ट्रिज फ़िल्टर हैं जो हमने रिप्लेस करने हैं, ऑलरेडी आ चुके हुए हैं, पैकिंग से बाहर निकाल दिए हुए हैं। ये हमारा फीड पंप है जिससे अभी ऑटो बैक वॉश जो है वो चल रहा है मोड पर। और ये हमारा सैंड वेसल बोतल जो है ये रिवर्स मोड में जो है वो वॉशिंग हो रही है, इसकी ऑटो बैक वॉश हो रहा है। ये देखेंगे, इसका ड्रेन वाटर जो ऑटो बैक वॉश का आ रहा है वो यहाँ हमारा ड्रेनेज में जा रहा है। तो ये कुछ मिनट्स में कंप्लीट हो जाएगा। इसके बाद हम जो है वो अपने प्लांट को वो स्टॉप करने के बाद आइसोलेट कर लेंगे और जो वाल वाटर लाइन के हमें क्लोज़ करने हैं जो आउटलेट पर लगा हुआ है उसको क्लोज़ कर देंगे। थोड़ी देर में ये जो है वो कंप्लीट हो जाएगा ऑटो बैक वॉश का प्रोसेस। तो फिर हम जो है वो अपने ये ऑटो बैक वॉश के बाद जो है नॉर्मल ऑपरेशन में आ गया हुआ है। नॉर्मल ऑपरेशन में आने के बाद हमने उसको ऑफ़ किया है। ऑफ़ करने के बाद आइसोलेट करने के बाद हमने कार्ट्रिज फ़िल्टर होजिंग जो है वो डिसमेंटल करना शुरू कर दिए हैं। ये देख रहे हैं आपके एक फ़िल्टर जो 3 फ़िल्टर लगे हुए हैं टोटल, उसमें से एक फ़िल्टर की होजिंग जो है वो लूज़ करने के बाद ओपन की जा रही है। ये देखें, ये कार्ट्रिज फ़िल्टर अंदर देख रहे हैं किस हालत का है। ये भी बाहर निकाल के भी आपको दिखाएंगे। जो नए वाले हैं वो बिल्कुल साफ़ हैं और ये जो अपने रनिंग आवर पूरे कर चुके हुए हैं ऑलमोस्ट 200 आवर्स। तो उसके बाद ये फ़िल्टर की जो है वो कंडीशन हो चुकी है। देखेंगे सेकंड जो है वो फ़िल्टर होजिंग ये ओपन किया जा रहा है। इसको लूज़ करने के बाद इसको भी जो है वो नीचे उतार लिया जाएगा होजिंग से। ये देखें, ये जो है वो दूसरा फ़िल्टर होजिंग कार्ट्रिज फ़िल्टर होजिंग ये भी उतार लिया गया है। इसको भी एक साइड पे रखेंगे। अब इसी तरह हम जो है वो रिमेनिंग लास्ट वन थर्ड वन जो है उसको भी लूज़ करने के बाद बाहर निकाल लेंगे। और इस तरह ये हमारे कार्ट्रिज फ़िल्टर पुराने वाले जो हैं वो डिसमेंटल हो चुके हुए हैं। ये देखें, ये अभी कार्ट्रिज फ़िल्टर निकालेंगे। ये देखें क्या इनकी कंडीशन है। नए फ़िल्टर आपने पहले देखें वो इसी हालत में डाले जाते हैं, नए साफ़ सुथरे। ये और प्लांट में ये देखें, ये नए पड़े हुए थे, वो पुराने आपने फ़िल्टर देखे। ये देखें, ये जो निकाले हैं फ़िल्टर उनकी क्या कंडीशन है। नए फ़िल्टर आपने देख लिए थे, बिल्कुल नीट एंड क्लीन थे, साफ़ थे। और ये चलने के बाद इनकी ये कंडीशन हो जाती है। ये अभी हम फ़िल्टर होजिंग जिसमें हमने कार्ट्रिज फ़िल्टर डालने हैं उनकी एक दफ़ा जो है वाटर से वो फ्लशिंग कर ली जाएगी, क्लीनिंग कर ली जाएगी। इनको अच्छी तरह से जो है वो साफ़ कर लिया जाएगा 1 बाय 1 तीनों फ़िल्टर होजिंग को। ये देखें, ये साफ़ करने के बाद अच्छी तरह इसको जो है हम वो ले जाएंगे और इसके अंदर नए वाली जो फ़िल्टर कार्ट्रिज है वो इसके अंदर डाल देंगे। इसको अच्छी तरह जो है वो डस्ट वगैरह इसको इसकी क्लीनिंग कर ली जाएगी। और क्लीनिंग के बाद फिर हम जो है इनमें वो नई फ़िल्टर कार्ट्रिज जो हमने पैकिंग से निकाली थी वो इसमें डालेंगे। ये देखें, ये नए फ़िल्टर हैं, ये कार्ट्रिजेस ये देखें ये इसमें डाली जाएंगी। ये नए फ़िल्टर और जो क्लीनिंग के बाद हमने हाउसिंग क्लीनिंग के बाद ये फ़िल्टर कार्ट्रिज इसमें डाल दिए। अभी जो है हम इनको वापस जो है वो नॉर्मल थ्रेड है दोस्तों, इसकी राइट हैंड साइड पर ये टाइट होता है, लेफ़्ट हैंड साइड पर ये ओपन होता है। ये देखेंगे अभी 1 बाय 1 करके ये हम जो है फर्स्ट साइड पर जो लास्ट वन ओपन किया था उसको फर्स्ट जो है वो हम संभल करेंगे। ये ख़ास ख्याल रखना है कि जब इसकी फ़िटिंग कर रहे हों
तो फ़िल्टर के होल, फ़िल्टर कार्ट्रिज के सेंटर में एक होल है जहाँ पे ये फिट हो रहा है। इसके ऊपर एक पाइप की शेप का वो एज बना हुआ है, वो इसके फ़िल्टर के होल के अंदर यानी कि वो पाइप जाना चाहिए। बिल्कुल उसको प्रॉपर अलाइन रखना पड़ेगा थोड़ा सा, क्योंकि फ़िल्टर हाउसिंग के अंदर ये कार्ट्रिज थोड़ी लूज़ होती है, तो इसको बिल्कुल सेंटर रख के स्ट्रेट उसको फिट करेंगे। जब ये फिट हो रहा होगा तो आपको फील हो जाएगा कि वेरी इजीली थ्रेड इसकी चढ़नी चाहिए। अगर थोड़ी सी भी हार्ड चल रही है दैट्स मीन्स वो होल जो है वो पाइप के साथ अलाइन नहीं हुआ। दोबारा उसको ओपन करके उसको प्रॉपरली अलाइन करके फ़िट करेंगे। देखें, अलाइनमेंट करने के बाद, फिटिंग के बाद हैंड टाइट किया। हैंड टाइट के बाद हम इसको स्पेशल इसका फ़िल्टर स्पैनर है, फ़िल्टर हाउसिंग स्पैनर, ये ओपनिंग और टाइटनेस के लिए। इसके साथ जो है वो हम 1 बाय 1 करके तीनों फ़िल्टर हाउसिंग को जो है फुली टाइट कर देंगे, इसको टार्क कर देंगे। ये आप देख रहे हैं कि पहले थर्ड वन हुआ, अभी सेकंड वन, और लास्ट में फर्स्ट वन जो सबसे आउटर साइड है इसको हम जो है ये फुली टाइट कर देंगे, ताकि हमारे जो ओरिंग्स हैं वो उसके साथ प्रॉपरली सीट हो जाएं और रनिंग के दौरान कोई लीकेज वगैरह हमारे इन कार्ट्रिज फ़िल्टर हाउसिंग से ना हो। ये फाइनली टाइट कर दिया गया है। इसको टाइट करने के बाद जो है हम इसकी आउटलाइन, जो हमारे फ़िल्टर का वॉल बंद किया था, आइसोलेशन की थी, उसका ये वॉल हम जो है वो ओपन कर देंगे और HMI से पैनल के थ्रू जो है हम वो अपने प्लांट को ऑन की कमांड देंगे। जैसे प्लांट को ऑन की कमांड देंगे तो हमारा फीड वाटर पंप सबसे पहले ऑन होता है, ताकि वो जो लाइंस वगैरह उनको फिल कर ले। सैंड वेसल से पानी गुजरता हुआ कार्ट्रिज तक आता है, और कुछ टाइम के बाद एज़ पर जो सेटिंग है HMI में, उसके बाद हमारा प्लांट ऑटोमेटिकली हाई प्रेशर पंप को ऑन करता है और फिर RO का प्रोसेस प्रॉपरली मेम्ब्रेन के थ्रू शुरू हो जाता है। ये देखें, जस्ट अभी ब्लू लाइंस ऑन हुई हैं दो, ये दोनों मेम्ब्रेन को शो कर रही हैं। हमारा वो हाई प्रेशर पंप ऑन हो चुका है और प्रोसेस हमारा RO का शुरू हो चुका है। नॉर्मली RO प्लांट इन ऑपरेशन है हमारा, नो लीकेज, प्रॉपरली फ़िल्टर फिट हो चुके हुए हैं। और अभी आप देखेंगे कि हमारा जो है वो ये देखेंगे TDS डाउन होना शुरू हो गए हैं। बाद में फिर आपको दिखाए जाएंगे TDS नॉर्मल आ जाएंगे। ये हमारे फ़िल्टर के आउटलेट के ऊपर गेज लगी हुई थी, फ्लो मीटर देख रहे हैं आप, ये मेम्ब्रेन्स हैं। और ये देखें, मेम्ब्रेन के रिजेक्शन वाटर का भी प्रेशर शो हो रहा है, और हमारा प्रोडक्ट वाटर जो है उसका भी प्रेशर जो है, दैट्स मीन हमारा प्लांट इन ऑपरेशन है। ये हमारा प्रेशर जो है वो शो कर रहा है कि रिजेक्शन वाटर और प्रोडक्ट वाटर दोनों का प्रेशर हमारे प्रेशर के जिस पर आ रहा है मेम्ब्रेन से, जो पाइप्स अटैच हैं उनके साथ, मेम्ब्रेन हाउसिंग के साथ। और ये देखें, ये हमारा हाई प्रेशर पंप जो है इन ऑपरेशन है, वो चल रहा है। ये वीडियो में आपको इस तरह नज़र आ रहा है, लेकिन काफ़ी स्पीड से चल रहा था। ये हमारे फ़्लो मीटर्स हैं। ये देखें, ये RO का फ़्लो मीटर है। लेफ़्ट साइड पर गैलन्स पर मिनट है और राइट साइड पर लीटर्स पर मिनट। ये देखें, ये रिजेक्शन वाटर का है। ये थोड़ा सा डर्टी वाटर आपको नज़र आ रहा है, दिखाने की कोशिश की गई है। ये मीटर भी कुछ थोड़ा सा डर्टी है, लेकिन जो RO वाटर का है वो बिल्कुल क्लियर था मीटर। ये देखें, ये हमारी HMI है, नॉर्मल इन ऑपरेशन हमारा सिस्टम सारा चल रहा है। ये हमारे आप देखें, ये TDS मीटर भी जो है वो नॉर्मल 28 TDS शो कर रहा है RO वाटर के। और ये हमारे फ़्लो मीटर उसकी रीडिंग शो कर रहे हैं। कार्ट्रिज फ़िल्टर आपने देख लिए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो प्लांट है वो नॉर्मल इन ऑपरेशन है, एवरीथिंग इज़ फाइन। तो जॉब हैज़ बीन कंप्लीटेड। उम्मीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। हमारा चैनल सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाइए, दोस्तों में शेयर भी ज़रूर कीजिए। ओके, अल्लाह हाफ़िज़, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।